भारत के एक गांव में एक बिल्ली पशु अपशिष्ट से भरे एक कुएं में कूद गई। मालिक बिल्ली को बचाने के लिए उसमें उतरा, लेकिन वो कुएं में फंस गया जो जहरीली गैस से भरा था। जब उसने मदद के लिए पुकारा तो उसका बेटा उसे बचाने के लिए कूद गया, लेकिन वो भी फंस गया। परिवार के 3 अन्य सदस्यों ने एक के बाद एक कूदकर मदद करने की कोशिश की, लेकिन वे सभी फंस गए। अंत में परिवार का छठा सदस्य कमर में रस्सी बांधकर कुएं में उतरा। जब उसने मदद के लिए पुकारा तो गांव वालों ने उसे बाहर निकाला। दुर्भाग्य से इस दुखद घटना में कुएं के जहरीले धुएं से अन्य 5 लोगों की जान चली गई।